बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्तों अब आप खैर आफियत से होंगे। मेरे दोस्त आज आपको 6 बकरे अबलग प्रिंट के अंदर 2025 की कुर्बानी के लिए दिखा रहा हूँ। माशाल्लाह खूबसूरत क्वालिटी के जानवर, सारे के सारे माशाल्लाह खूबसूरत कलर प्रिंट में। 6 से 7 महीने मेरे दोस्त इनकी एज उम्र है और माशाल्लाह हाइट में भी अच्छे खासे और वज़नी बकरे हैं। अगर आप कुर्बानी 2025 का सीज़न लगाना चाहते हैं ना मेरे दोस्त, तो ये बकरे रखें जो आगे आपको अच्छा खासा फ़ायदा दें। कीमत भी मुनासिब है और बकरे भी अच्छे हैं। आप लेते हो मेरा भाई राजनपुरी, गुलाबी या महंगे बकरे ख़रीद लेते हो ना, वो वज़न भी नहीं बनाते, खुराक अच्छी नहीं खाते, तो आपका नुकसान हो जाता है। अगर आप इस तरह के बकरे रखेंगे ना, तो आप ये खुराक भी अच्छी खासी खाते हैं और वज़न भी जल्दी बनाते हैं और होते भी सस्ते हैं। 1.5-2 लाख से अगर आप बिज़नेस करना चाहते हैं ना, तो जो बकरे आज मैं आपको दिखा रहा हूँ इंशाल्लाह मुनासिब कीमत के अंदर हैं। 6 बकरे और 6 के 6 बकरे आंडल है मेरा भाई। 6 से 7 महीने इनकी उम्र है और माशाल्लाह क्वालिटी में भी अच्छे हैं भी ब्रीडर बकरे। आप बकरियों के लिए रखना चाह रहे हैं तो बकरियों के लिए रख लें। अगर आप कुर्बानी पे लगाना चाहते हैं तो इनको खस्सी करवा लेना, तो ये अच्छा खासा अपना वज़न बनाते हैं। माशाल्लाह अच्छी क्वालिटी, अच्छे कलर प्रिंट के अंदर हर बकरा अपने खूबसूरती में पूरा है मेरा भाई। और माशाल्लाह क्वालिटी वाली चीज़ें हैं। 2 इनमें मुने बकरे हैं और जो है 4 जो हैं वो सींगों वाले हैं। अगर आप वीडियो कॉल करोगे मेरा भाई दिखा दूंगा। लोकेशन मेरी डेरा गाजी खान है। आप आएँ मेरे फार्म का विज़िट करें। इंशाल्लाह ये बकरे मैं आपको मुनासिब कीमत के अंदर दे रहा हूँ। हैं भी अच्छे बकरे और वज़नी बकरे हैं। तो अगर आप 2-4 लेना चाहें वो भी आपको मिल जाएंगे। अगर आप 6 बकरे उठाना चाहते हैं तो 6 बकरों की आपको मुनासिब कीमत दे देता हूँ। कीमत अभी बता देता हूँ। जो मेरा भाई लेना चाहेगा तो वो इंशाल्लाह मुझे कॉल भी करेगा और वीडियो कॉल करेगा तो दिखा भी दूंगा। 1.5 लाख रुपए के 6 बकरे हैं मेरा भाई, 25,000 के हिसाब से। माशाल्लाह वज़न वेट वाले बकरे हैं और अच्छी क्वालिटी वाले बकरे हैं। सिर्फ़ और सिर्फ 1,50,000 में आपको 6 बकरे दे रहा हूँ मेरा भाई। और जो भी मेरा भाई इनमें 2 लेना चाहे, 3 लेना चाहे, 1 लेना चाहे वो भी मिल जाएगा। वो मुझे आप स्क्रीनशॉट भेजेंगे तो वो बकरा मैं आपको अलग करके दिखा दूँगा। अच्छी क्वालिटी वाले और अच्छे कलर प्रिंट के अंदर जो बकरे हैं ना, आज मैं आपको दिखा रहा हूँ। चला फिरा के बिल्कुल एक्टिव और सेहतमंद बकरे हैं, क्वालिटी में भी पूरे हैं। इंशाल्लाह ये बकरे मैं आपको 1,50,000 रुपये में 6 बकरे दे रहा हूँ और अच्छी क्वालिटी में। इंशाल्लाह ये बकरे आप रखेंगे 1.5-2 लाख से मेरा भी बिज़नेस करें इंशाल्लाह। कुर्बानी के ऊपर एक एक बकरा 60 से 70 हज़ार का सेल हो रहा होता है, जो आज मैं आपको 6 बकरे 1.5 लाख के दे रहा हूँ मेरा भाई। लोकेशन मेरी डेरा गाजी खान है। मेरा कांटेक्ट नंबर जो है आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। इंशाल्लाह आप मुझसे रब्ता करें तो ये बकरे मेरे पास मौजूद है मेरा भाई। 1,50,000 के 6 बकरे हैं।